क्या आप जानते हैं ऐसे कई शब्द हैं जो एक जैसे सुनाई तो देते हैं पर उनका मतलब बहुत अलग है। नहीं जानते? तो मैं आपको बताती हूँ। फर्स्ट, हुज मतलब किसी का। फॉर एग्जाम्पल, हुज बाइसिकल इज दिस। एंड हुज, हु प्लस इज मतलब कौन। फॉर एग्जाम्पल, हु इज गोइंग टू कुक डिनर टुनाइट। सेकेंड, अफेक्ट मतलब किसी चीज़ का प्रभाव। फॉर एग्जाम्पल, द कोल्ड वेदर अफेक्टेड हर हेल्थ। एंड इफेक्ट मतलब किसी चीज़ का नतीजा। फॉर एग्जाम्पल, द बुक हैड अ वेरी पॉजिटिव इफेक्ट ऑन माई माइंड। थर्ड, कॉम्प्लीमेंट विद एन ई मतलब किसी चीज़ को पूरा करना। योर एक्सेसरीज कॉम्प्लीमेंट योर आउटफिट। एंड कॉम्प्लीमेंट विद एन आई मतलब तारीफ करना। शी कॉम्प्लीमेंटेड माई आउटफिट। So from next time, use these words in the right way. ऐसी और बहुत सारी चीज़ें आप सीख सकते हैं from any part of the world on WhatsApp with 24-hour availability of our personal trainers. क्लासेस को ज्वाइन करने के लिए बायो में जो लिंक है उस पर क्लिक कीजिए।